वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल इन होम बेस लर्निंग। आज हम साउंड करेंगे। साउंड कितने होते हैं? ए ई आई ओ यू। ओके, साउंड 5 होते हैं। आज हम वोवल आई करेंगे, साउंड ऑफ वोवल आई। ओके, वोवल आई में साउंड हम 2 टाइप्स के करेंगे, शॉर्ट आई एंड लॉन्ग आई। शॉर्ट आई में वर्ड्स थोड़े से शॉर्ट रहेंगे एंड लॉन्ग आई में वर्ड्स थोड़े से लॉन्ग रहेंगे। ओके, लेट्स स्टार्ट। साउंड आई, BIN बिन, SIX PIN पिन, KID किड, TWIG ट्विग, BIB बिब, DRINK ड्रिंक, MIX मिक्स, FIG fig, LID lid, PIG pig, GRIN green, STICK stick, DRILL drill। ओके, ये थे हमारे शॉर्ट आई वर्ड्स। ओके, अब हम नेक्स्ट लॉन्ग आई वर्ड्स करेंगे। लॉन्ग आई वर्ड्स में वर्ड्स थोड़े से बड़े रहेंगे और इसमें ई साइलेंट होता है। लॉन्ग आई वर्ड्स, लेट्स स्टार्ट। लॉन्ग आई वर्ड्स में थोड़े से वर्ड डिफरेंट हैं। ओके, लेट्स स्टार्ट। LION लायन, IRON आयरन, PILOT पायलट, BIKE बाइक, FIVE 5, PIE पाए, TIE टाए, FRIED फ्राइड, LIGHT लाइट, NIGHT नाइट। एंड नेक्स्ट है FLY फ्लाई, CRY क्राई, TYPE टाइप, THYME time। Thank you. Watch more videos. Press the bell icon for more updates video and like, share, subscribe my YouTube channel. Thank you.